अल्लाह से मोहब्बत वो दौलत है जो कभी कम नहीं होती। नीयत साफ़ हो तो रास्ते खुद बन जाते हैं। दुआ दिल का वो राज है जो सिर्फ अल्लाह जानता है। अल्लाह के फ़ैसले इंसान की सोच से बेहतर होते हैं। अगर दिल अल्लाह के करीब हो जाए तो हर गम दूर हो जाता है। खौफ सिर्फ अल्लाह का रखो, दुनिया खुद झुक जाएगी। अल्लाह की रज़ा हर कामयाबी से बड़ी है, हर नेमत को बढ़ा देता है। सजदे में वो ताकत है जो दुनिया के सामने झुकने से बचाती है। ईमान वो रोशनी है जो अंधेरों को चीर कर रास्ता दिखाती है। सब्र करने वाला कभी नाकाम नहीं होता। अल्लाह के रास्ते पर चलने वाला भी तन्हा नहीं होता। फ्रिज में रखे आटे की रोटी खाने से ये एक बीमारी लग सकती है आपको। मादे की तेज़ाबियत और गैस का ख़तरा बढ़ता है।